what you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be in a... Hey guys, welcome to Fanboy. और आज हम लोग करने वाले हैं साउंड इफेक्ट चैलेंज। तो इसमें होने वाला है बहुत सारा फन एंड देखते जाइए आप लोग। तो इसमें करना क्या होगा अभय जी समझाएंगे। मैं क्या समझाऊं, तुम ही समझा दो भाई। टेक्निकली बैठे हो यहाँ पे ना तुम टेक्निकली बैठे हो, टेक्निकली बैठे हो। तो इसमें ये होगा कि इसमें 3 राउंड होंगे। हाँ ठीक, पहले राउंड में दो की टीमें बन जाएंगी। इसलिए हम नया लड़का लाए एक, ये लौंडा दिखाई दे रहा है, ये लेके आए हैं इसलिए क्योंकि इसमें दो पार्टनरों की जरूरत है। पार्टनर की जरूरत है। ये मेरा पार्टनर है। तो और ये दोनों पार्टनर है। ठीक है। हाँ, तो इसमें ऐसा होगा, कैसा होगा? इसमें ऐसा होगा, हमें पहले राउंड में पर्ची उठाएंगे और हमें अपने पार्टनर को समझाना होगा कि उसमें क्या लिखा है, साउंड इफेक्ट करके समझाना होगा और ये समझ गया। इसमें 30 सेकंड का टाइम मिलेगा, 30 सेकंड के टाइम के अंदर ही बताना पड़ेगा। हाँ यस। अगर मैंने समझ लिया तो 1 पॉइंट नहीं होगा। हाँ ठीक, फिर इनकी बारी आएगी, दूसरी टीम की। ठीक, इनको समझना होगा, फिर अगली बार में इनकी वो आएगी। अगर हम दोनों सही बता दें तो हमारा मिला के 1 पॉइंट हो पाएगा। अगर हमने सही बता दिया, इनने गलत बताया तो पॉइंट कट जाएगा वो। और गाइस हमने पनिशमेंट भी सोच ली इस बात का। आखिरी में बताएंगे हम वो। हाँ, बस साफ सीधी बात, सोच लिए, चलो सोच लिए हमने, रखी हुई है वो। हाँ ठीक, तो गाइस शुरू करते हैं। लेट्स एंजॉय। तो हम लेके आ गए राउंड 1 और राउंड 1 में पहले कौन पर्ची उठाएगा? पहले टीमें कौन सी हैं? टीमें हम हम दोनों हैं टीम। ये दोनों हैं। ठीक। पहले कौन उठाएगा? पहले तुम लोग उठाओ। पहले आकाश उठाएगा, चलो पहले आकाश उठाएगा। आज आकाश आए तो आकाश पहले उठाएगा। उठाइए। हाँ, उसको तुम्हें दिखानी नहीं है। हाँ ओके ब्रो, समझ गया? समझ गया? तो लाए ओए, देख लो। हाँ तो समझ गया। गाइस हाँ तो अब ये समझाएगा। हम 30 सेकंड शुरू करते हैं। चलो समझाओ। टाइम स्टार्ट। गाड़ी और बैलगाड़ी ट्रेन ऐसी हवाई जहाज बुलेट ट्रेन पॉटी गलत हो गया। टाइम हो गया। क्या था? पार्ट नॉइज अबे था क्या? पार्ट नॉइज पाल नो ये होता है क्या? हो तो गया, इन्हें समझा दो पहले। पा देना। अच्छा यार। तो इनको पॉइंट नहीं मिल चुका है, चलो। नहीं मिला है। नहीं मिला, हम हार गए इनकी वजह से। चलो उठाओ। मैं उठा रहा हूँ, मैं इसको समझाऊंगा। इसको नहीं देखना। लगाओ टाइमर। अरे इजी। चलो 30 सेकंड टाइम है, स्टार्ट। चलो समझा दो। आके मारे। सांस रख के। आंखें मारे आंखों मारे। लड़की आंख मारे। चुप बैठो ना। चुम्मा चुम्मा। आँख नहीं मारनी। छेड़ना नहीं। हाँ। नहीं। टाइमर जा रहा है। तुम्हारी आ रही है, बस आगे बस चिंता मत, खत्म होने वाला है। यस स्लैप। यार गॉट इट। जीत गए हम लोग का 1 पॉइंट, मतलब अभी पॉइंट नहीं हुआ। ऐसे कर रहा है, ये लास्ट में मैंने सोचा तो तुम भी मिर्ची खाओगे इतना ऋषि ने तो मैं वैसे समझ जाएगा तू। तो ऐसे नहीं करा तुमने, पटाख हाँ, आवाज भी निकाली थी। हाँ, तुमने आवाज नहीं निकालते हो। हाँ। चलो आवाज ही नहीं। अब पर्ची मैं उठाऊंगा गाइस। अब पर्ची या पीयू से उठाएंगे। चलो मैंने उठा दी पर्ची। उठा जब भी तो तुम जीतोगे तुम लोग। अबे बहुत इजी हटा इससे, इतनी जल्दी आएगा। चलो चलो, टाइमर स्टार्ट करते हैं। कुकर सीटी। कुकर सिटी इंग्लिश में इंग्लिश में बोलो। इंग्लिश में बताओ गाइस। ये कुकर से बोलो तुमने, कुकर नहीं। कुकर पे गॉट इट। कुकर के पहले टाइमर जा रहा है। इंग्लिश बोलो। इंग्लिश टोटल इंग्लिश। सीटी कुकर सीटी हो गया यार। सीटी कुकर सीटी यार। एकदम अबे जल्दी पढ़ लो। होती है। करके अरे डाला यार। मर गए। तुम प्रेशर कुकर में सीटी कहाँ आती है? प्रेशर कुकर में सीटी नहीं होती। प्रेशर कुकर हटो। हमारे में 0 पॉइंट। अब अबे समझाएगा मुझे। ओके ब्रो,
तो हम तमीज से बात निकाले करो ना। ऐसे वो नहीं होता है। ऐसे करते हैं, तो समझ जाते हैं। ठीक, समझ गया। हाँ, हम टाइमर स्टार्ट करते हैं। ट्रेन साउंड क्या था? ट्रेन साउंड नहीं। एरोप्लेन लैंडिंग, प्लेन लैंडिंग क्या था? हवाई जहाज। तुम्हें नहीं बताना। तुम चुपा बैठो। ये क्या है? अबे चल रहा है अब अच्छा बुलेट ट्रेन। अरे नहीं, बुलेट ट्रेन कह रहा है। अबे बुलेट ट्रेन कह रहा है ये। बाइक स्टार्ट। अबे नहीं बाइक स्टार्ट। तू सही बोला था पहले यार। ट्रेन, हार गया। ट्रेन हॉर्न था। हाँ तो हॉर्न क्यों नहीं बोला? इतना है। यार मैं हॉर्न नहीं बोल, जबकि गाइस ये भी हार गए। चलो guys, राउंड हार गए। हार गए दोनों 0-0। आधा पॉइंट इन्हें मिला है। ट्रेन जॉन समझ तो गया था पहले यार समझ गया था, बट मुझे याद नहीं था लिखा क्या है। आधा पॉइंट मिला लेकिन इनका गिना नहीं जाएगा। आगे जीरो, कोई पॉइंट नहीं मिला है। जीरो पहले राउंड पहले राउंड में कोई पॉइंट नहीं। अब 0-0। दूसरा अब round गाइस शुरू दूसरा राउंड करते हैं। शुरू होता है। दूसरे राउंड में पहले आकाश ही करेगा पहले। अच्छा आकाश फिर से आकाश लो। आप ढंग से बता दियो भैया। ठीक एक बार डाउन। अरे बहुत इजी। चलो देखिए समझ गए। पढ़ लो तू। स्पेलिंग देख स्पेलिंग ध्यान से। देखो। अबे कहां बता दो क्या है ये यार कौन। अरे ये है। हाँ ये चलो है। टाइम शुरू। हवाई जहाज। नाचना नाचना। पानी। टिप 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 पानी। पानी बस रहा। टिप टिप टिप। ए पॉइंट कर गया गलत गलत पॉइंट कर गया। बाहर में जा तुम लोग। ट्रेस। बाहर। उड़ अरे ना उड़ गया। टिप टिप पानी बस रहा। ऐसी कौन से समझ पाए? यार नहीं मिल पाया। गलत हो गया। क्या था? और ये रेनिंग। समझ पाए। रेनिंग अबे शुरू में पहले ट्रेन चलाने पहले भाग रहा था। ये रनिंग है। मुझे लगा रनिंग है, ढंग से देगा ही नहीं हाँ। इसमें। चलो हटो। तुम्हें कुछ पता होता है अब मैं चलो समझाऊंगा। जे उठाइए अर्ज तो उठाएंगे। Time चलो start गाइस now। टाइम इनका स्टार्ट हो गया। क्या? कति नहीं बता पाएगा ये, बिल्कुल। स्प्रे। हाँ हाँ स्प्रे फॉग फॉग बोली बोली। हाँ औकात से बाहर हो तुम्हारे। अच्छा अच्छा ये नहीं? अच्छा वो कोल्ड ड्रिंक जे क्या है भैया। माउंटेन ड्यू। ये क्या कर रहा है इतनी देर में? हाँ तो आगे बता ना जल्दी बता। हो गया। हार गए। चिकन बोतल। इतना Checking हम नहीं होता है। बता पाएंगे। चलो अब गाइस मैं उठाता हूँ। हाँ उठाओ। ए मेरी गाड़ी ना अच्छा उसकी। हाँ ये उठाएगा थाली। अबे हटा बहुत ये ला, हमें तो दिखाओ। बता देना। दिखाओ। हाँ हमें तो गाइस दिखाना 30 है। सेकंड शुरू। क्या है? मोटरसाइकिल। फिर ना हो पाएगा। रहने दो। यार हमारे भी पॉइंट नहीं मिले, किसी को पॉइंट ही नहीं मिला है, क्या होगा? पनिशमेंट सबको। क्या करना समझ दो। ऐसे कौन करता है? ओ भाई बहुत ही घटिया एक्टिंग कर रहे हैं आप। जा रहा है। यार अबे, मैं मैं समझ वाला नहीं क्या समझ चीज़ पाया, कर रहा हूँ ऐसे, गुस्सा आ रही है क्या मुझे कर खुद रहा पे। हटाना। साफ करना। रहने दो, हो गए 30 रहने सेकंड। दो। मैं तुझे बता देगा। गेट Opening खुला door, है door, गेट opening खुला door, है opening door। मैं बता रहा हूँ। अब ऐसे क्या कर रहा है? ऐसे करता है ना। अबे ऐसे सुना रहा हूँ मैं अंदर ऐसे जा रहा हूँ। ऐसे करता हूँ। मैं ऐसे भी नहीं। रहने दो। किसकी बारी? अबे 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 अब उठाएगा। दो राउंड में जीता इसको जीतने मत देना। हाँ पैसे जीतने देंगे। ये वैसे नहीं, कहाँ जीतेंगे? पॉइंट कहाँ मिलेगा हमें? चलो ठीक। लाओ तू। लेकिन हार गए। बूम बूम बाइक स्टार्ट। मतलब हाँ पॉइंट नहीं मिला। पॉइंट नहीं मिला गाइस। अरे वो मैंने स्टार्ट भी नहीं करा था। टाइमर भी start दूसरे राउंड में भी 0-0। दूसरे राउंड में भी 0-0 यार, किसी को हाँ, पॉइंट ही नहीं मिला। पता नहीं अब क्या राउंड रहेगा। 3। राउंड 3 में अब कौन हारेगा? सबको पनिशमेंट ना मिले इस बार। सबको ही मिलेगी पनिशमेंट। और कितनी अरे punishment आ गई पर्ची। पनिशमेंट इतनी घटिया है। अब आकाश दिखाइए आकाश और डिब्बा दिखाना जरूरी है। नहीं दिखाएंगे अच्छा दिखाएंगे। तुम लोग देखो पकड़ लूंगा अपने हाथ। यार रहने दो, तुमसे ना पकड़ पाओ। उसी को दिखा रहा है मेरे। हाँ, उसी को दिखा रहा है। अबे इतना इजी। अरे बहुत है यही तो मैं कह रहा था मुझे समझ में बहुत अच्छी बात है इनको समझने में टाइम लगेगा। हाँ, यही तो बात है हाँ इसको समझा रहा लेकिन अब बेटा ध्यान से हाँ हाँ, समझ जाएगा। Time start। टाइम जल्दी स्टार्ट। भाऊ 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 क्या भाऊ। लग रहा है? इंग्लिश में बताओ। डॉग। हाँ इंग्लिश। भाऊ, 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 भाऊ। डॉग वॉकिंग। कुत्ता नहीं बनना डॉग स्पीकिंग। फालतू फालतू मेरे भाऊ फालतू भाऊ भाऊ डॉग पार्किंग। भाऊ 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 डॉग पार्क।
गॉट इट सही जा रहा है बिल्कुल ही। बहुत पार्केट। गलत अबे डॉग गलत खत्म। क्या लिखा है? डॉग्स बार्किंग गलत बोला है सही जा रहा था। सही जा रहा हुआ था भैया बेटा, अब तो जीत, तब भी तुम अब नहीं मेरी चांस आ चुकी है। पाओगे। इन लोगों को कुछ नहीं आता है तुम्हें। अनपढ़ जाहिल का भी बचा है। अनपढ़ जाहिल। क्या आया? समझा दिए मेरे भैया। टाइम स्टार्ट। प्लेन प्लेन अबे प्लेन उड़ लैंड हो उड़ रहा रहा है। है। लैंडिंग यस सर गॉट इट यस लैंडिंग ये आधा ही तो मिला। अभी आधा मिला है। अब गाइस अब मैं अब ये उठाएगा। अबे यार अब तो ये तो बता देना। इधर दे इधर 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 दे इधर। हाँ क्या टाइम स्टार्ट। टाइम स्टार्ट बोलो। बस शटर बंद करना। ए मुंह से नहीं बोलना है। हाँ सटर सही बोले। क्लोज ए शटर। मुंह से वो क्यों काटा? शटर बोल दिया ना। मैं शटर क्यों बोला? बोलने दिया। नहीं शांत बैठो। क्लोज शटर। शटर। हाँ। क्लोज। सही आ रहा है बिल्कुल। गलत चेंज करो। चेंज करो चेंज करो चेंज करो यार इस बार हो गया टाइम हो गया। शटर डाउन तो क्लोजिंग लिख दे तो क्या दिक्कत है? तो अब अबे की जान से हाँ मैं उठाएगा। खा लिए लास्ट है बिल्कुल ही समझ गया टाइम स्टार्ट। रुक तो जा अभी वो समझा नहीं खुद ही टाइम स्टार्ट समझ गया था। बिल्कुल नहीं बता। दीवार पे चढ़ना ना बंदर बंदर भाग। तू बोल। बोतल अब बोतल खोलना पेप्सी पीना नहीं शराब। ये क्या था? पतंग उड़ाना। झरना झरना अबे भूलिया पतंग उड़ाना। ये क्या था ये गिर रहा है कुछ ऊपर से। बोलना नहीं भैया। पानी पानी गिर रहा है टैंक भर गया स्विमिंग पूल फाउंटेन स्विमिंग पूल हो गया टाइम। और ले लो और ले लो और ले लो। टाइम और समझा दे इनने जानबूझ के प्लानिंग करी ड्रॉप बॉटल। ड्रॉप बॉटल इतना इजी। इनने जानबूझ के प्लानिंग Planning करी थी। प्लानिंग करके टप लिख के आए थे लास्ट में क्योंकि एक पर्ची रह गई थी इतना इजी था। चीटिंग है तुम्हारी। एक पर्ची खत्म हो गई थी तो जो लिख के लाए एंड में और मैं हिंदी में और इतनी जैसे कि क्या बोला मुझे क्या पता इतनी इंग्लिश इनको आ सकती है मैंने लिखी है। गूगल पे सर्च करके आए तो नहीं, आज लिखी मैं गूगल सर्च करके नहीं आया, नहीं झूठ चलो बोल रहा। पनिशमेंट। अब गाइस पनिशमेंट होगी। सब हार चुके हैं और मिर्ची दिखी बड़ी। पहले बोल दो खा करना क्या है सबको मिर्ची खानी होगी। Punishment इसमें और सबको सबसे मिर्ची। सबसे बड़ी मिर्ची मैं नहीं खाऊंगा मैं भी नहीं तो सबसे खाऊंगा। छोटी खाऊंगा मैं नहीं मुझे नहीं मालूम। हट हट हट। मैंने जिंदगी में कभी मिर्ची नहीं खाई मैं नहीं खाऊंगा मैंने भी नहीं खाई। पनिशमेंट है तो आधी खाओ। आधी खानी पड़ी आधी खाओ। ठीक है आधी खा हाँ ली इतनी खानी पड़ेगी इतनी। इतनी क्या हाँ चलो हाँ। इतनी बड़ी मिर्च हाय रे मिर्च पूरी खानी है। अच्छा तुम्हें बुरी खानी तुम्हें इतनी मुझे छोटी आधी मिर्ची नहीं खा पाओगे। ये हम मिर्ची खाएंगे मेरा नहीं आधी आधी इतनी हाँ, तो ज्यादा आधी हम इतनी खा रहे हैं। हाँ तो तुम्हारी हाँ। इतनी कितनी बड़ी और छोटी करूंगा मैं अभी लोग कितनी बड़ी छोटी छोटी है है इतनी है इतनी। चलो खाना शुरू करते हैं। चलो भैया मंजूर नहीं खा रहे मन। मुंह में एक बार में डालेंगे सब लोग। नहीं पहले एक एक करके। ना एक एक करके क्या सब लोग एक बार में चबानी डालेंगे? है। हाँ चबाएंगे हम चिंता मत करो। मैं बहुत जिंदगी में डर मिर्ची नहीं पता खाई नहीं गाइस मैंने कहाँ भी कहाँ खाई। से नहीं कहाँ से धुआं निकलेगा पीछे से धुआं कहाँ से कभी चलो, मिर्ची नहीं खाई मुझे बहुत 1 2 3। मम्मी कुछ नहीं है। पानी दे पानी दे पानी ले पानी अबे कुछ नहीं है यार। पानी ले पानी दे पानी लो। गाइस देखिए कितनी मिर्च लगी तो कुछ मिर्च नहीं लगी। पानी दे बे पानी दे दे मुझे। गाइस मिर्च खा रही बहुत बहुत मिर्च मिर्च थी, मुझे बहुत तेज लगी। इधर तो बहुत तेल लगी और इसको तो बहुत तेज लगी। देखो इसको नाक में खाया। पानी आ गया और ये तो बहुत चिल्ला रहा था मैं अभी। पानी पी रहा हूँ यार। मेरे को तो बहुत तेज मिर्च लगी। मेरे घटिया पनिशमेंट सोच के आए तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना मत भूलना। और वीडियो को कौन सा पार्ट अच्छा लगा हो तो वो कमेंट नीचे में कमेंट करके जरूर बताएं। और इंस्टाग्राम का लिंक दे देंगे उस पर फॉलो भी कर सकते हैं। वहाँ पर आपको पता लग जाएगा सबकी आईडी मिल जाएगी आपको। कह लो बेश अगर करना है तो करना हाँ वरना कोई बात नहीं, आपके ऊपर है सारी। तो लव यू गाइस, बाय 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 बाय।